अस्सलामुअलैकुम वराहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मैं बोल रहा हूँ मोहम्मद अफनान मुमताज और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज फौजी बछड़ी फार्म। 2 फरवरी 2025 इतवार का खूबसूरत दिन। माशाल्लाह से आज आप दोस्त भाई को 7 से 8 हीफर्स का शो कराया जाएगा। छोटी बछड़ियां रेडी फॉर सीमन और कन्फर्म गबन बछड़ियां, 2 फर्स्ट टाइमर कन्फर्म गबन बछड़ियां आज की लाट में, 3 नॉन प्रेग्नेंट जो कि रेडी फॉर सीमन और 2 छोटी बछड़ियां जिनको आपने तकरीबन 3 से 4 महीने संभालना है। रेडी फॉर सीमन जो बछड़ियां इनको तकरीबन 1.5 महीना आपने संभालना है। ये बछड़ियां तैयारी के मराहल में है और माशाल्लाह से आज नग है, हीरे हैं, बहुत ही खूबसूरत बछड़ी हैं। 2 फर्स्ट टाइमर गबन बछड़ियां जो कि स्क्रीन पर आप दोस्त भाइयों के सामने। मेरा भाई चला फिरा कर भी आप दोस्त भाई की पूरी तसल्ली कराएंगे और रेट की भी आप दोस्त भाई को इन्फॉर्मेशन देंगे। बहुत ही अच्छे लाजवाब जानवर हैं। अगर आप दोस्त भाई हीफर्स लेना चाहते हैं, क्वालिटी ब्रीड और ब्लड लाइन वाली बछड़ियां लेना चाहते हैं तो आप दोस्त भाई विजिट भी कर सकते हैं। लोकेशन जिला तौसा शरीफ के साथ ही माशाल्लाह से फार्म है। बहुत ही अच्छे हीरे इस वक्त मौजूद हैं स्क्रीन पर आप दोस्त भाइयों के सामने। माशाल्लाह से अकबर भाई और मैंने मिलकर ये सिलेक्शन की है। ये जानवर हमने लिए अभी माशाल्लाह 7 जानवर, इनकी वीडियो आप दोस्त भाइयों के साथ सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे हैं। अकबर खान और मैंने मिलकर अल्हम्दुलिल्लाह खरीदारी की है और अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्त भाई को शौक करा रहे हैं। अकबर खान शौक करा रहे हैं, आप दोस्त भाई इनसे भी रब्ता कर सकते हैं और मुझसे भी आप दोस्त भाई रब्ता कर सकते हैं। मेरा जो कॉल व्हाट्सअप नंबर है 0320 86 25 402 और अकबर खान का जो कॉल व्हाट्सअप नंबर है वो भी स्क्रीन पर भी फ्लैश कर रहा है। अकबर खान से भी पता करते हैं। मजीद अकबर खान हमारे साथ मौजूद हैं, इनके साथ बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अफनान भाई क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? अल्लाह की रहमत है। माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी बच्चियों का एक सेट बनाया है। बेशक अल्हम्दुलिल्लाह। प्यारे जानवर कारोबारी हैं। अच्छा इंशाल्लाह। अगर बछड़ियों को गए का इल्म है, 20-22 साल से हमारा ये कारोबार है। जिंदाबाद। माशाल्लाह सब बछड़ियां दांत में खीरी है, जिंदाबाद। भी दांत में खीरी है। नंबर 1 से लेकर नंबर 7 तक खीरी बछड़ियां टोटल। बाकी है बंग मेरी जिम्मेवारी है, कोई बछड़ी को किसी ऐप भी नहीं है इंशाल्लाह। बाकी इंशाल्लाह आप दोस्तों को शौक करवा रहे हैं इकट्ठे। अच्छा रेट आज रेट भी मुनासिब होगा, मंडी मार्केट से मेरा रेट मुनासिब होगा। जिंदाबाद। छन्नू का चेक करवाइए, विजिट कर सकते हैं माशाल्लाह से। ये नगीने आप दोस्त भाई चेक कर सकते हैं। हैवाना चेक करो माशाल्लाह। अकबर भाई जानवर नंबर है कितने महीने की डॉक्टर पास? 4 तारीख को 5 पूरे होंगे। 4 तारीख को, यानी कि 4 तो भी आ गई है, आज 2 तारीख है। 5 पूरे 6वें में दाखिल। अच्छा 6वें में दाखिल होगी। मेरे ये बछड़े जो है 12 तारीख से चौथे में दाखिल। ठीक है, 3 महीने मुकम्मल करने वाली है मेरा भाई। पूरा आप दोस्त भाई को रिकॉर्ड मिलेगा, डेट मिलेगी इंशाल्लाह। इसके थन भी देखो, हर बछड़ी का थन मेरा भाई इंशाल्लाह 30 लीटर प्लस मिल्क कैपेसिटी वाली जो दोस्त भाई बछड़ियां लेना चाहता है तो एक बेहतरीन सेट है मेरा भाई। प्योर बीट की बछड़ियां, ऑस्ट्रेलियन नस्ल की और सेक्स सीमन की मेरा भाई हीफर्स हैं। ये बछड़ियां आप दोस्त भाई चेक करते जाएं। अगर आप दोस्त भाई सेक्स डोज की हीफर लेना चाहते हैं तो माशाल्लाह से हीफर चेक कर लें, पिंक नोज में इंपोर्टेड ऑस्ट्रेलियन नस्ल की बछड़ियां। माशाल्लाह मेरा भाई जबरदस्त हो गया अकबर भाई, माशाल्लाह बिल्कुल एक नंबर हो सी। जिंदाबाद। चीजें कमाल की हैं और रेट इंशाल्लाह बिल्कुल आप दोस्त भाई को जायज देने लगे। वीडियो के साथ मेरे सबसे पहले जोड़े नंबर 1 की तसल्ली आपकी कराते हैं। तो सबसे पहले माशाल्लाह से आप दोस्त भाई इस जोड़े को चेक कर लें। एक ही रंग है, एक ही नस्ल है और एक ही उम्र है। क्या इनकी उम्र है और कौन सी नस्ल है ये भी आप दोस्त भाई को तसल्ली कराते हैं। सबसे पहले आप दोस्त भाई जानवर चेक कर ले। जानवर नंबर 1 माशाल्लाह से ऑस्ट्रेलियन नस्ल और जानवर नंबर 2 माशाल्लाह से ये नोज चेक कर लें, पिंक नोज की बछड़ी। इस नस्ल की मेरा भाई पैदाइशी बछड़ी 1,20,000 1,25,000 रुपए की पैदाइशी बछड़ी बिकती है और बछड़ी जो कि संभली हुई बछड़ी है। उम्र इसकी तकरीबन 6-7 महीने इस बछड़ी की उम्र है। ये हीफर चेक कर ले, माशाल्लाह से ग्रोथ पूरी है, कद भी पूरा है, स्ट्रक्चर भी पूरा है माशाल्लाह से। ब्रीड और ब्लड लाइन माशाल्लाह से पूरी है। ये माशाल्लाह से इसका जो है पुठा आप दोस्त भाई चेक कर ले, इसका भी माशाल्लाह से पुठा देख लें, सेहत भी माशाल्लाह से। थन माशाल्लाह से 4 है अलग-अलग और अच्छे वक्फे पर अभी से झूलर है कि बनने वाले जानवर है इंशाल्लाह। 30 लीटर प्लस रिकॉर्ड वाले जानवर माशाल्लाह से। ये जोड़ा आप दोस्त भाई चेक कर ले। सबसे पहले ये जोड़ा स्क्रीन पर आप दोस्त भाई के सामने। अगर कोई दोस्त भाई ये है कि पूरी लाट नहीं ले सकता ना तो उन दोस्त भाइयों के लिए अलग अलग 2-2 3-3 बछड़ियों का शो कराएंगे ताकि आप दोस्त भाई को खरीदने में आसानी हो। माशाल्लाह से प्योर बीट की बछड़ी, सेक्स डोज की हीफर माशाल्लाह। इसके लिए आप दोस्त भाई वीडियो को लाइक करते जाएं, कमेंट करते जाएं, शेयर करते जाएं। मैं आप दोस्त भाई को बता रहा हूँ, आप दोस्त भाई को यकीन नहीं आता आप किसी फार्म पर चले जाएं और इस नस्ल की पैदाइशी हीफर का रेट पूछ लें तो यकीन करें आपको पैदाइशी बछड़ी इस तरह की नहीं मिलता। 1.5 लाख रुपए की देते हैं इस तरह की पैदाइशी बछड़ी। और आज आपने जोड़ा कितने का देना है अकबर भाई? बछड़ा मेरा अफनान भाई 3.5 लाख से भी अच्छी है, कोई शक नहीं है। बाकी दोस्तों के लिए मुख्तसर ऑफर है, कीमत नहीं है, सिर्फ एक ऑफर दे रहा हूँ फाइनल बात जोड़ी का। जी
फाइनल तो फाइनल 3,20,000। 3,20,000 यानी कि 1,60,000। अगर कोई दोस्त भाई जोड़ा लेता है, यानी कि अगर कोई दोस्त भाई अलग लेता है फिर कोई मसला नहीं, फिर भी रेट एक ही, 1,60,000। लेकिन जोड़े में प्यार मोहब्बत, चलो कोई न मसला नहीं, 10,000 कम, यानी कि जोड़े में मेरा भाई मोहब्बत हो जाएगी। अगर कोई दोस्त भाई अलग अलग लेता है 1,60,000 रुपये फाइनल। माशाल्लाह से मेरा भाई बहुत ही खूबसूरत हीफर्स हैं। अगर आप दोस्त भाई मुझसे भी रब्ता कर सकते हैं, अकबर खान से भी रब्ता कर सकते हैं। आप दोस्त भाई मौका पर विजिट करें, इंशाल्लाह आप दोस्त भाई का दिल खुश होगा। माशाल्लाह से ये नगीने आप दोस्त भाई चेक कर लें। इनके लिए आप दोस्त भाई ने लाइक जरूर करना है, कमेंट भी और शेयर भी करना है। 3,10,000 रुपये का पहला जोड़ा, और बाकी आप दोस्त भाई रब्ता करेंगे 19-20 इंशाल्लाह प्यार मोहब्बत भी आप दोस्त भाई के साथ हो जाएगी। इसके साथ माशाल्लाह से और हीफर्स का शौक कराते हैं आप दोस्त भाई को। इसके साथ मेरा भाई चलते आज की खूबसूरत तरीन लाट नंबर 2 की तरफ। लाट नंबर 2 में माशाल्लाह से 3 बछड़ी हैं, इंपोर्टेड सेक्स सीमन की माशाल्लाह से बछड़ी हैं। ये हीफर्स चेक करते जाए माशाल्लाह से एक से बढ़कर एक, जिसकी तरफ भी देखें दूसरी उससे बढ़कर है। ग्रोथ देख लें, हेल्थ देख लें, फेस ब्यूटी आप दोस्त भाई चेक करें, छोटा फेस और छोटे कान। ये आपके सामने मेरा भाई जंपिंग कर रही हैं, कच्ची हीटों पर आई हुई हैं, लेकिन फिर भी हम आप दोस्त भाई को कहते हैं कि महीना 1.5 महीना इनको संभालें ताकि जानवर और कद अच्छा करे और स्ट्रक्चर अच्छा करे, और ताकि जानवर एक पहले सुए पर एक अच्छी गाय बने। माशाल्लाह से ये 3 बछड़ी आप दोस्त भाई चेक कर लें। लाट नंबर 2 में माशाल्लाह से ये 3 बछड़ी हैं। मेहनत करे, तैयार करे, अल्लाह पाक के फजल करम से ये गाय मेरा भाई तैयार होकर ये 8.5-9 लाख रुपए का एक एक जानवर, जो दोस्त भाई मेहनत करेगा 8.5 लाख रुपए की गाय है मेरा भाई। बाकी कमेटी है, मेहनत करेंगे, हिसाब लगा लें, अल्लाह पाक के फजल करम से 25-26 लाख रुपए के आपके जानवर हैं। सिर्फ और सिर्फ ये मेरा भाई 10-11 महीने के बाद ये जब गाय बनती है तो 8.5-8 लाख रुपए की एक गाय है। लेकिन आज आपको 3 बछड़ियाँ कितने में मिलती हैं, क्या इनका क्या रेट है, क्या इनका रेट है, और नस्ल भी आपके सामने माशाल्लाह से। इनके लिए आप दोस्त भाई लाइक करते जाएं, कमेंट भी और शेयर भी करते जाएं। अकबर खान मैंने क्या गलत कहा है कि ये जानवर पहले सुए में तैयार होकर 8.5-8 लाख 7.5 लाख का एक एक दाना बिकेगा। बिल्कुल इस रेट पे बिक सकते। अच्छी नस्ल वाली है, आम नहीं है, प्योर इंपोर्टेड है, इसमें कमी पेशित नहीं है, रंगदार भी है, रंग भी माशाल्लाह से पूरा है। नस्ल एक एक बछड़ी को मेरा भाई चेक करते जाएं। ये बछड़ी की बॉडी ग्रिप देख लें, फेस ब्यूटी भी माशाल्लाह से आप दोस्त भाई चेक कर लें। और इस मेरा भाई रेट का कंपैरिजन आप मंडियों में भी जाकर करें, फार्मों पे भी जाकर आप करें, तो इस तरह की मेरा भाई बछड़ी आपको 2.5 लाख रुपए की मिलेगी। लेकिन आज आप दोस्त भाई को क्या हमने रेट देना है, रेट इंशाल्लाह मुनासिब होगा। कोई दोस्त भाई तीनों उठा ले तो फायदा ही फायदा है मेरा भाई। तीनों बच्चे उठा लें, मेहनत करें तो इंशाल्लाह मेरा भाई 8-8 लाख रुपए की आपकी एक एक गाय है। ये माशाल्लाह से नस्ल चेक करते जाएं। वापस लें, उसको भी ले। ये माशाल्लाह से इसका भी फेस क्वालिटी आप दोस्त भाई चेक कर लें, अच्छा कद काट और अच्छा बॉडी स्ट्रक्चर है। और ये माशाल्लाह से हीफर नंबर 3 को आप दोस्त भाई चेक कर लें। पुट्ठा भी चेक करते जाएं, छोटा पूछल है, और माशाल्लाह से नस्ल में पूरी इंपोर्टेड डच नस्ल की बछड़ी है। जी अकबर खान, आज ये 3 बछड़ियां अगर कोई दोस्त भाई लेता है। अफनान भाई बछड़ियां अगर मंडी में होते तो ऐसे बछड़ियां 2,30,000 2,40,000 के बिकते हैं, बिकती हैं। बिल्कुल इस तरह बाकी मेरा मुख्तसर बात है, एक जो भाई को अच्छे लगेंगे, हाँ ना 2,10,000 में, सिर्फ 2,10,000 में, इसमें भी एक भी बछड़ी अच्छी लगे 2,10,000 में, तीनों बछड़ियां भी ले 2 लाख। मेरा भाई ये सिलेक्शन अगर कोई दोस्त भाई 3 नहीं ले सकता, ये मेरा भाई अकबर खान का पैकेज है कि आप दोस्त भाई को एक अच्छी लगे 2,10,000, 2 अच्छी लगे 2 लाख, क्योंकि मेरा भाई दूसरी उससे बढ़कर, तीसरी उससे बढ़कर है। माशाल्लाह इस टाइम सीमन के लिए 15-20 दिन महीने के बाद सीमन के लिए भी तैयार है। बिल्कुल इस बात है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह नस्ल भी आपके सामने, अगर एक छोटी बच्ची 5 दिन की अगर ये वाली नस्ल वाली होती वाती 1.5 लाख से कम नहीं। बिल्कुल इस बात है। जानवर महंगे हैं और ये ओरिजिनल चीजें, खूबसूरत जानवर 2,10,000 रुपये फी पुटे के हिसाब से। जिस दोस्त भाई को अच्छी लगे वो दोस्त भाई विजिट भी कर सकता है, ऑनलाइन भी खरीदारी कर सकता है। इसके साथ चलते हैं आज की खूबसूरत लाट नंबर 3 की तरफ। लाट नंबर 3 में माशाल से 2 फर्स्ट टाइमर कन्फर्म डॉक्टर पास हीफर्स माशाल से चेक करते जाएं। नस्ल आपके सामने है, एक प्योर ऑस्ट्रेलियन और एक प्योर अमेरिकन। माशाल से हाइट वेट देख लें और दांतों से भी तक खीरी बछड़ियां 3 महीने मुकम्मल कर चुकी है। माशाल से बछड़ी की बॉडी ये चेक कर सकते हैं, नस्ल भी चेक करें। इस तरह गाय मेरा भाई 8 साढ़े 8 लाख रुपए की बिक रही है आप दोस्त भाई के सामने। मगर आज कन्फर्म डॉक्टर पास 3 महीने की डॉक्टर पास है, 6 महीने आपने पालना संभालना है। तैयार गाय से आप दोस्त भाई को आधी कीमत पर भी नहीं, आधी कीमत से भी कम तैयार गाय से मेरा भाई आज आप दोस्त भाई को रेट मिलेगा। ये बछड़ियां चेक कर ले। सबसे पहले हीफर नंबर 1, हीफर नंबर 2 अमेरिकन हीफर, हर मौसम में एडजस्ट होने वाले जानवर। ये माशाल से चीजें आप दोस्त भाई चेक कर लें और इसका ऑर्डर क्वालिटी भी चेक कर लें। माशा अभी 5 महीने की गबन है और खिला आप दोस्त भाई चेक करें। 4 टन इसको लगे हुए ब्लैक, वजन वेट आपके सामने माशाल्लाह से।
बहुत अच्छे हाइट में, बहुत अच्छे वेट में और मुंह से खीरी बछड़ियां फर्स्ट टाइमर डॉक्टर पास। गब्बन की गारंटी है मेरा भाई, मेरी गारंटी है। अकबर खान के साथ साथ मेरी भी गारंटी है गब्बन की। बाकी बछड़ियां बहुत खूबसूरत है, इनके लिए लाइक भी करना है, कमेंट भी, शेयर भी करना है। लाड नंबर 3 में 2 गब्बन बछड़ियां। अकबर खान बताएं थोड़ा सा इनके बारे में। भाई ये चौथे में दाखिल होगा 12 तारीख से। ठीक है ये जो है ना, ये 4 तारीख से जी हाँ, पूरे होंगे, 5-6 में दाखिल होगा। ठीक है। बाकी दांत नस्ल में- क्वालिटी के बारे में नस्ल थोड़ा, क्वालिटी है, ये अमेरिकन टच क्रॉस है, ठीक है। वो इम्पोर्टेड है। मेरा भाई imported बताने breeder की है। हाजत नहीं, अच्छी चीज खुद ही बता देती है। बाकी समझदार लोग हैं, वो उसको मोबाइल पर भी इल्म होगा कैसे नस्ल वाले। बाकी है बाकी मेरी जिम्मेवारी होगी, अकबर दांत खान में खीरे हैं। मोहब्बत वाला रेट कर दें कि आज आपने क्या रेट देना। जो दोस्त भाई ये है कि एक गाय लेता है फायदा नहीं है, 2 गाय इकट्ठी तैयार हो जाएंगी ना, तैयार करके बेचते हैं, दूध लेते हैं, चलो काम पूरा होता है उनका भी। बछड़े मेरे अफनान भाई 8 लाख के हैं, पूरे 8 लाख के हैं। बिल्कुल ऐसा बात, दोस्तों के लिए ऐसा ऑफर दे रहा हूँ, जी। ऐसा ऑफर दे रहा हूँ, ठीक है फुल हाँ ना, ठीक है, यस नो वाली बिल्कुल बात, आखिरी बात करनी है। आखिरी बात। जी हाँ ये बछड़ियाँ जिस भाई को अच्छी लगेंगे, जी हाँ, जिस भाई को फाइनल करनी है जिसमें 1 रुपए की भी कंसेशन ना हो। बिल्कुल जी हाँ 20,000 कम है 8 लाख से, 7,80,000, 7,80,000। इससे थोड़ी सी और प्यार मोहब्बत करें। मसला 3,90,90 नहीं, इससे कम करें। 7.5 लाख ठीक है, 7.5 लाख रुपए बिल्कुल ये सुइटेबल प्राइस है, रीजनेबल प्राइस है। 7.5 लाख रुपए बिल्कुल रीजनेबल प्राइस है। 7.5 लाख रुपए, 7.5 इंशाल्लाह 7.5 लाख रुपए एक बछड़ी बिकेगी। एक बछड़ी इससे भी ज्यादा बिकेगी। अकबर खान माशाल्लाह ये जो नस्ल है इस तरह की गाय 8 लाख रुपए से भी ऊपर बिक रही है, और 7.5 लाख रुपए का ये जोड़ा जिस दोस्त भाई को अच्छा लगे वो दोस्त भाई राब्ता कर सकता है। ये तो मेरा भाई अभी इसको गाय कहा जा सकता है, इसको 3-3.5 महीने बाकी है, और माशाल्लाह से चीज क्वालिटी आपके सामने है। 7.5 लाख रुपए का ये जोड़ा जिस दोस्त भाई को अच्छा लगे वो दोस्त भाई राब्ता कर सकता है, विजिट भी कर सकता है, ऑनलाइन भी खरीदारी कर सकता है। माशाल्लाह से ये चीजें चेक करते जाएं। जिंदाबाद। मेरा भाई फायदा उठाना चाहें आप दोस्त भाई उठा सकते हैं, चीज से, ब्रीड से, क्वालिटी से और नस्ल से। रेट भी बहुत मुनासिब है। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अकबर खान अपना नंबर बता दें। कॉल मेरा कॉल नंबर है 0346 55 41 577, व्हाट्सएप नंबर है 0340 633 1223। ये मेरा भाई इनका कॉल व्हाट्सएप नंबर है। बाकी मैंने अपने चैनल पर भी ये बछड़ियाँ लगाए हैं। जी हाँ हमारा है तो छोटा मोटा चैनल, जी हाँ, बाकी है इंशाल्लाह जिस भाई अकबर नसीब में- केसरानी डेयरी फार्म मेरे अकबर भाई। केसरानी इनके डेयरी पेज फार्म को भी हमारा- आप दोस्त भाई सर्च करके फॉलो जरूर करें, लाइक करें, कमेंट करें और हौसला अफजाई करें। मेहरबानी। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।